सोचिए, समुद्र के बीच एक चलता फिरता शहर जिस पर पूरा हवाई अड्डा बना हो और वहीं से जेट उड़ान भरे। एयरक्राफ्ट कैरियर असल में एक फ्लोटिंग एयरपोर्ट होता है जिसके नीचे न्यूक्लियर या गैस टर्बाइन इंजन लगे होते हैं जो विशाल प्रोपेलर घुमाकर इसे समुद्र में चलाते हैं। ऊपर मौजूद फ्लाइट डेक पर जेट को उड़ाने के लिए कैटापुल्ट सिस्टम इस्तेमाल होता है, जहां भाप या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ताकत सेकंडों में जहाज को 250 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार तक पहुंचा देती है, क्योंकि रनवे बहुत छोटा होता है। जब जेट वापस आता है तो लैंडिंग के समय अरेस्टिंग वायर्स उसके पहियों को पकड़कर कुछ ही मीटर में रोक लेते हैं। अंदर के हिस्से में पूरा कंट्रोल रूम, रेडार सिस्टम्स, फ्यूल स्टोरेज और हथियारों का जाल होता है, जिससे ये जहाज महीनों तक समुद्र में रहकर युद्ध लड़ सकता है। और यही वजह है कि एक एयरक्राफ्ट कैरियर को समंदर की सबसे ताकतवर मशीन माना जाता है। ऐसी खतरनाक मिलिट्री टेक्नोलॉजी समझनी है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करो।